भाई मैं अपने साइड पे आ गया हूँ। मैंने यहाँ पे किचन इंस्टॉल किया था, ये फाइनल हो गया है। मैं उसे चेक कर रहा हूँ कि कोई काम इसमें रह नहीं गया हो, जिससे कि मालिक का भी है क्या नाम कि एक बार फाइनल चेकिंग कर लो। फाइनल चेकिंग हो रहा है, इसका काम कंप्लीट है, कुछ नहीं रह गया, सारा काम ओके हो गया। सब कुछ चेक कर रहे हैं, ड्रॉ वगैरह सही चल रहा है कि नहीं, ये सारा जो भी है सब देख रहे हैं। और जो है कि ये फाइनल हो गया है नहीं, बस चेकिंग हो रहा है और साफ़ सफाई हो जाएगा, उसके बाद ये फाइनल है।